أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة كذلك يفعلون. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك قالت كأنه هو وأوتينا العلم قبلها وكنا مسلمين. وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين. قيل لها ادخلي الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد كواريث. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. ترجمہ اس نے کہا، اے میرے سردارو، تم میرے اس معاملے میں مجھے مشورہ دو، میں کسی امر کا خطے فیصلہ جب تک تمہاری موجودگی اور رائے نہ ہو نہیں کیا کرتی. ان سب نے جواب دیا کہ ہم طاقت اور قوت والے سخت لڑنے بھیڑنے والے ہیں، آگے آپ کو اختیار ہے، آپ خود ہی سوچ لیجئے کہ ہمیں آپ کیا کچھ حکم فرماتی ہیں.
उसने कहा कि बादशाह जब किसी बस्ती में घुसते हैं तो उसे उजाड़ देते हैं और वहां के बाइज्जत लोगों को जलील कर देते हैं, और ये लोग भी ऐसा ही करेंगे। मैं उन्हें एक हदिया भेजने वाली हूँ, फिर देख लूंगी कि कासिद क्या जवाब लेकर लौटते हैं। बस जब कासिद सुलेमान के पास पहुंचा तो आपने फरमाया, क्या तुम माल से मुझे मदद देना चाहते हो? मुझे तो मेरे रब ने इससे बहुत बेहतर दे रखा है जो उसने तुम्हें दिया है। बस तुम ही अपने तोहफे से खुश रहो। जा उनकी तरफ वापस लौट जा, हम उनके मुकाबले में वो लश्कर लाएंगे जिनका सामना करने की उनमें ताकत नहीं, और हम उन्हें जलील व पस्त करके वहां से निकाल बाहर करेंगे। आपने फरमाया, ऐ सरदारों, तुम में से कोई है जो उनके मुसलमान होकर पहुंचने से पहले ही उसका तख्त मुझे ला दे। एक खवी हैकल जिन कहने लगा, आप अपनी इस मजलिस से उठें, उससे पहले ही पहले मैं उसे आपके पास ला देता हूँ। यकीन मानिए कि मैं इस पर कादिर हूँ और हूँ भी अमानतदार। जिसके पास किताब का इल्म था वो बोल उठा कि आप पलक झपकाएं, उससे पहले ही मैं उसे आपके पास पहुंचा सकता हूँ। जब आपने उसे अपने पास मौजूद पाया तो फरमाने लगे, यही मेरे रब का फजल है ताकि वो मुझे आजमाए कि मैं शुक्रगुजारी करता हूँ या नाशुक्री। शुक्रगुजार अपने ही नफा के लिए शुक्रगुजारी करता है, और जो नाशुक्री करे तो मेरा परवरदिगार बेपरवाह और करम करने वाला है। हुक्म दिया कि उसके तख्त की सूरत बदल दो ताकि मालूम हो जाए कि ये राह पा लेती है या उनमें से होती है जो राह नहीं पाते। फिर जब वो आ गई तो उससे कहा गया कि क्या ऐसा ही तेरा भी तख्त है? उसने जवाब दिया कि ये गोया वही है। हमें इससे पहले ही इल्म दिया गया था और हम मुसलमान थे। उसे उन्होंने रोक रखा था जिनकी वो अल्लाह के सिवा परस्तिश करती रही, यकीनन वो काफिर लोगों में से थी। उससे कहा गया कि महल में चली चलो, जिसे देख कर ये समझ कर कि ये हौज है, उसने अपनी पिंडलियां खोल दी। सुलेमान ने कहा, ये ऐसा महल है जिसमें नीचे भी शीशे जड़े हुए हैं। कहने लगी, मेरे परवरदिकार, मैंने अपनी जान पर जुल्म किया है, अब मैं सुलेमान के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन की मुती और फरमान बरदार बनती हूँ। जजाकुमुल्लाहु खैर। وانتي فجزاكم الله خيرا بارك الله فيك اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري وعقدة من لساني يفقه قولي اعوذ بالله فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله آج ہم سورة النمل کے اس رکوع میں پہنچے ہیں جہاں پر حضرت سلیمان علیہ السلام اور بلخیس کا واقعہ آ رہا ہے الحمدللہ آج ہمارا یہ جو درس ہے سورت النمل کا اس میں ابراہیم سوری سلیمان علیہ السلام اور بلخیس کا جو واقعہ آ رہا ہے اس کو پڑھنے سے پہلے تھوڑا سا پچھلا بھی اعادہ کرتے ہیں جی پچھلا بھی اعادہ کرتے ہیں کہ جیسے پچھلے رکوع میں ہم نے یہی دیکھا تھا نا یہ سورہ نمل میں کہ سلیمان علیہ السلام کا جو واقعہ ہے سلیمان علیہ السلام نے جو حدود کے بارے میں کہا تھا اور حدود نے جو توحید کا پیغام پہنچانے کے لیے کہا تھا تو اس پیغام کو اچھا پہلے تو مجھے سلام کرنا چاہیے تھا میں بھول گئی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تمام بہنوں کو اور میری بیٹیوں کو اور میری ماؤں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی انشاءاللہ آج ہم شروع کر رہے ہیں سلیمان علیہ السلام کے واقعے کی وہ کڑی جس میں سلیمان علیہ السلام نے جو ملکہ سبا کے ساتھ بلخیس کے ساتھ جو معاملہ کیا تھا وہ واقعہ آ رہا ہے پچھلے ہم نے حدود کے بارے میں پڑھا تھا کہ حدود نے کیسے توحید کے پیغام کے لیے سلیمان علیہ السلام کو آ کر بتلایا کہ دیکھو وہاں پر شرک ہو رہا ہے لوگ اللہ کی عبادت نہیں کر رہے ہیں بلکہ اللہ کو چھوڑ کر دوسرے وہ یسجدون للشمس من دون اللہ یعنی اللہ کو چھوڑ کر سورج کی عبادت کر رہے ہیں وہ لوگ سورج کو سجدہ کر رہے ہیں اور اللہ نے مزین کر دیا سوری شیطان نے مزین کر دیا ان کے اعمال کو بس اس نے روک دیا ان کو صحیح راستے سے تو وہ رک گئے ہدایت پر نہیں ہے اے سلیمان وہاں پر جاؤ اور لوگوں کو توحید کی طرف لاؤ ان کو شرک سے نکالو تو سبحان اللہ یہ پرندے کی کوشش تھی تو لاسٹ درس میں ہم نے یہ دیکھا تھا کہ کیسے ایک پرندے نے اللہ کی راہ میں جستجو کی تو یہ قابل نصیحت ہے ہمارے لیے یہ عمل کہ ایک پرندہ رہتے ہوئے جستجو کرتا ہے اللہ کے دین کو قائم کرنے کی تو اشرف المخلوقات ہوتے ہوئے ہم اشرف المخلوقات ہوتے ہوئے اللہ تعالی کے وہ مخلوق جس کو اللہ نے
कान दिए, आंख दिए, नाक दिए, दिमाग दिया, और ये जो परिंदे हैं, चरिंद हैं, दुनिया की जितनी मखलूक अल्लाह ने पैदा की, उन तमाम मखलूकात पर अल्लाह ने अफजल करार दिया मुझे और आपको, हम सबको, हम सब अशरफुल मखलूकात हैं। तो अल्लाह ताला के हमसे सवाल नहीं करेगा कि तुफ है तुम पर कि तुमने हुदहुद के बराबर भी काम नहीं किया। हुदहुद ने तो भी कोशिश की अपने मासूम परों से, अपने कमजोर से पैरों से, परों से वो चलकर, वो उड़कर गया और जाकर उसने ये जुस्तजू की कि एक मुल्क में शिर्क हो रहा है, उस शिर्क से निकाला जाए। तो ये अमाम अल्लाह, जब हम अल्लाह के सामने ठहरेंगे तो अल्लाह ताला हमसे सवाल करेगा इस बात का कि परिंदा रहते हुए उसने तौहीद को पहुंचाने की कोशिश की, एक परिंदा रहते हुए उसने शिर्क से बेजारगी का ऐलान किया और शिर्क से रोकने की, लोगों को, कौम को रोकने की कोशिश की, और सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उसका ये उसकी ये खबर सुनकर सुलेमान अलैहिस्सलाम वहां पर जाते हैं, मतलब पैगाम भेजते हैं, पिछले हमने पढ़ा था ना, पैगाम भेजते हैं सुलेमान अलैहिस्सलाम और ये कहते हैं कि देखो, पैगाम भेजते हैं और ये कहते हैं कि देखो, एक खत मैं देता हूँ, ये ले जाकर उस जो रानी है वहां की, मलिका सबा, यानी सबा कौम की जो मलिका है, तो उस पर, उसके पास ये खत ले जाके डालो, और हुदूद को वो खत देते हैं। तो हुदूद ले जाकर खत डालता है, पिछले हमने देखा था कि हुदूद ले जाकर वो खत डालता है किस तरफ, किसको, सुलेमान अलैहिस्सलाम के खत को कहाँ तक पहुंचाता है, मलिके सबा तक, मिलखिस तक। तो ये मलिके सबा जो होती है वो क्या करती है, उस खत को पाकर, हाँ पिछले हमने क्या देखा था कि उस खत को पाकर कहती है कि देखो, अपने दरबारियों से कहती है कि देखो, तुम क्या मशवरा देते हो, तुम क्या मशवरा देते हो, ये एक खत आया है बड़ा, यानी सुलेमान इस्लाम के पास से ये आया है, बादशाह का नाम सुलेमान है, और वो कह रहा है कि तुम सरकशी मत करो मेरे पास, यानी मतलब है कि मुती फरमा बरदार बनकर आ जाओ, ये कह रहा है। तो यानी मतलब है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम का खत पाकर वो अपने दरबारियों से मशवरा करती है कि सुलेमान ये कह रहे हैं कि तुम मेरे सामने सरकशी ना करो, मुसलमान बनकर आ जाओ, यानी मुती फरमा बरदार हो जाओ, अंडर में आने के लिए कहते हैं। तो वो सरदारों से पूछती है कि मेरे सरदारों, तुम मेरे मामले में मुझे मशवरा दो। क्या कहते हैं, कौलत या अय्युहल मलऊ अफ्तूनी मिफी अमरी, मुझे मशवरा दियो इस काम में। तो मा कुन तो कौतियान कौतियातन अमरन हत्ता तशहदुन, यानी मैं किसी अमर का कतई फैसला जब तक तुम्हारी मौजूदगी और राय ना हो नहीं करती, यानी तुम्हारे राय के बगैर मैं कोई काम नहीं करती, तो तुम लोग मुझे राय दो, मशवरा दो, क्या करना है उस हिसाब से हम करेंगे। तो खालू वो कहने लगे, नहनु उलु कुव्वा वअूलु बअसिन शदीद वलअम्रु इलैका फंजुरी मादा तअमुरीन, यानी वो कहते हैं कि हम तो, नहनु हम तो क्या है, ऊलु कुव्वा, वो कुव्वत वाले हैं, सख्त, ऊलु बअसिन शदीद यानी सख्त लड़ने भिड़ने वाले, यानी लड़ाई झगड़ा भी करो बोले, आप जंग करो बोले, वो भी हम सख्ती से, जबरदस्त तरीके से जंग करेंगे, और अगर आप ये कहती हैं कि कुव्वत से उन्हें हराना है तो कुव्वत का भी मुजाहरा हम कर सकते हैं, हमारे पास कुव्वत है, सब है, आगे आपको अख्तियार, वलअम्रु इलैक, वलअम्रु इलैकी, अब बाकी तो जो हुक्म है तुम्हारा ही है, फंसुरी मादा तअमुरीन, यानी खूब सोच लीजिए कि हमें, आपको, आप क्या कुछ हुक्म फरमाती हैं, खुद ही सोच लीजिए कि आप हमें क्या हुक्म फरमाती हैं। तो खालत, उसने कहा, इन्नल मुलूक, बेशक जो बादशाह, जब इदा दखलु खरियतन, जब भी बादशाह किसी खरिया में दाखिल होते हैं, किसी भी गांव में दाखिल होते हैं, तो अफसदु अफसदु हा वजालू इज्जा अहलिहा अदिल्ला, यानी वहां के बाइज्जत लोगों को जलील कर देते हैं, यानी उजाड़ देते हैं, और वहां पर क्या करते हैं, बाइज्जत लोगों को जलील, नहीं मतलब ये कि बादशाह जब घुस कर आ जाएंगे तो कत्लो गारत गिरी, कैदी बना देते, मतलब ये कि हम जलील हो जाएंगे अगर बादशाह हमारे पास घुस के आएंगे, और हमें, अगर वो जोरावर है और हमें अगर बर्बाद कर दिया, हमें बेइज्जत कर दिया, तो फिर एक, मतलब एक खदशा जाहिर किया उसने, मलिका सबा बिलकिस ने, कि ऐसा हो सकता है और ये लोग भी शायद ऐसी करेंगे, तो एक काम करेंगे, यानी वो ये डिसाइड करती कि वह इन्नी मुरसिला इलैहिम बि हदिया, वो क्या कहती है, एक हदिया हम भेजने वाली हूं मैं उनकी तरफ,
فناظرة بما يرجع المرسلون، يعني اب फिर देख लेंगे, देख लूंगी मैं कि खासिद क्या जवाब लेकर लौटता है, यानी जो हदीये में भेजूंगी तो हदीये भेजने के बाद क्या जवाब आता सुलेमान सलाम की तरफ से देखेंगे। तो इससे अंदाजा हो जाएगा कि सुलेमान कोई दुनियादार बादशाह है या नबी मुरसल है वाकई में, जो उसने यानी कहा ना कि मैं अल्लाह के नाम से शुरू है और तुम मुसलमान बन जाओ मेरे पास, यानी मुती फरमाबरदार बन जाओ, मुसलमान बन जाओ, तो ये इस्लाम की दावत दे रहा है। तो वाकई में ये कोई पैगंबर है या फिर दुनियादार है कि मैं अगर उसे तोहफे तहायफ भेजूं तो वो बस उससे खुश हो जाएगा और मुझे फिर दीन की बात नहीं करेगा मेरे लिए। तो क्या क्या है देखते हैं, यानी मतलब ये कि वो टेस्ट करना चाह रही थी, देखना चाह रही थी कि ये रसूल है या नहीं, इसके लिए उसने बहुत सारे बेहतरीन तोहफे तहायफ भेजे। अगर वो दीन का गलबा चाहता है वो बादशाह, तो फिर वो बादशाह नहीं है वाकई में, वो अल्लाह का भेजा हुआ रसूल है। अगर रसूल नहीं है, नबी नहीं है, तो फिर वो सिर्फ तोहफे कबूल कर लेंगे और हमें छोड़ देंगे ऐसी। तो ये इरादे से उसने, मलिका सबा ने क्या भेजा, तोहफे भेजे। इस इरादे से मलिका सबा ने क्या किया, तोहफे भेजे। तोहफे भेजने के बाद बस जब खास फलम्मा जा सुलेमान, बस जब सुलेमान के पास आए कौन, खासिद, तो खौला अतुमिद्दूननी बिमालिन। सुलेमान सलाम के पास जब वो माल दौलत तोहफे बहुत सारे ले लेके आए वो लोग, तो सुलेमान सलाम ने क्या कहा, क्या तुम माल से मुझे मदद देना चाहते हो, क्या क्या पूछे, क्या तुम देख रही, मतलब ये कि तुम माल से मुझको मदद देना चाहते हो, देख नहीं रहे हो तुम मेरी बादशाहत कैसी है, अल्लाह ने मुझे हर चीज से नवाजा है, फिर तुम अपने इस हदीये से मेरे मेरे माल और दौलत में क्या इजाफा कर सकते हो। यानी एक सवाल पूछे मुसलमान सलाम कि तुम्हें दे के जाहिर क्या करना चाह रही, क्यों लाए तोहफे, मैं तुमको एक बात बोला कि लेटर लिख के भेजा कि तुम मुसलमान हो जाओ और ये अल्लाह रहमान और रहीम की तरफ से मैं खत लिख रहा हूँ, था ना उसमें के खत में बिस्मिल्लाह रहमान रहीम से आपने लिखा था, कहा कि मैं रहमान और रहीम के क्या कहते हैं कि तर जानिब से ये खत मैंने तुम्हें भेजा है और मैं ये कह रहा हूँ कि तुम मुसलमान हो जाओ और तुम ये तोहफे तहफ लेके आए, यानी मतलब ये कि मैं एक बात कह रहा हूँ तुम एक काम कर रहे हो, ये क्या क्या फायदा का मेरे लिए कि तुम जो लाए हो यहाँ पर माल और दौलत के अंबार, मुझे क्या जाहिर करना चाह रहे हैं, क्यों लाए मेरे पास ये, बोले बल बिमालिन फमा आतानी अल्लाहु खैरुम मिम्मा आताकुम, यानी जो अल्लाह ने मुझे दिया है वो बेहतर है जो तुम लाए हो उससे, बल अंतुम बिहदीयतिकुम तफरहून, बस तुम ही अपने तोहफे से खुश रहो, यानी तुम जो मुझे खुश करना चाह रहे थे ना भेज के, तो ये तमाम माल दौलत इतना सारा भेज के तुम मुझे खुश करना चाह रहे थे, तुम ही खुश हो बोले इससे, तुम जो हदीये ला के फख्र कर रहे ना, हम तो देखो इतना सारा लाए तुम्हारे पास, तो मैं तो इससे खुश होने से रहा, यानी मैं तो खुश नहीं होऊंगा इससे, इसलिए कि मुझे दुनिया मकसूद नहीं है, दुनिया मेरा नज़बुल ऐन नहीं है, अल्लाह ने मुझे इतना दिया है जो सारे जहान में किसी के नहीं दिया, इतना इतनी चीजें दी है मुझे, हत्ता कि मुझे नबुवत से भी सरफराज किया अल्लाह ने, मेरे पास तो बहुत बड़ी दौलत है अल्लाह ताला की यानी रजा, वो अल्लाह ताला हमें जो क्या कहता है कि अल्लाह ताला जो हमें मुझे अता किया है, सुल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं अल्लाह ताला ने जो मुझे अता किया था वो खैर बेहतर है, मिम्मा आताकुम, जो तुम लाए ना उससे बहुत बेहतर है मेरे पास, बल्कि बल अंतुम बिदहदीयतिकुम तफरहुन, बल्कि तुम जो लाए ना खुश हो जाऊंगा मैं समझ के, तुम ही खुश रहो इससे, बोले इरजी इलैहिम, जा इनकी तरफ वापस लौट जा, क्या बोले वो खासिद को, इरजी तू लौट इलैहिम उनकी तरफ, यानी जहां से आया ना उन्हीं के पास चले जा, फलाना अतियन्नहुम बिजुनूदिन ला क़िबला लहुम बिहा, यानी मैं उनके मुकाबले में ऐसा लश्कर लेके आऊंगा जिसका सामना करने की इनमें ताकत नहीं है, वला नुखरिजन्नहुम मिन्हा अदिल्लतन वहुम सागिरून, और हम इन्हें जलील व पस्त करके वहां से निकाल बाहर करेंगे, यानी वो अल्लाह की जमीन पर गंदगी मचाते हैं, शिर्क करते हैं अल्लाह की जमीन पर, अल्लाह की जमीन पर रहते हुए उन्हें ये कैसे हक हासिल है कि वो अल्लाह को छोड़कर किसी और की इबादत करें, अल्लाह की जमीन पर रहते हुए इतनी धड़ल्ले से नाफरमानी, बोले कि मैं ऐसा लश्कर लेकर आऊंगा कि
कि वो लोग जलील हो जाएंगे, उनका साम मेरे लश्कर का सामना करने की उनमें ताकत ही नहीं है, और बोले कि हम इन्हें जलील कर कर वहां से निकाल बाहर करेंगे। यानी सुलेमान अलैहि सलाम ना सिर्फ बादशाह थे बल्कि पैगंबर भी थे, इसलिए उनकी तरफ से तो लोगों को जलील व ख्वार किया जाना मुमकिन नहीं था, लेकिन जंगो खिताल का तो यही नतीजा होता ना। यानी ये बात तो ये है कि वो सुलेमान अलैहि सलाम एक पैगंबर है, नबी है, वो लोगों को जलील नहीं करेंगे, लेकिन अगर वो गए और वहां पर हमला किया और तो लोग तो लड़ने आएंगे, लड़ेंगे तो वो पस्त हो जाएंगे, सागिरून हो, यानी मतलब ये कि वो छोटे हो जाएंगे ना, मतलब वो अब जितनी इज्जत उन्होंने की है वहां पे ढाग है लोगों में, अतराफ के ममालिक में, रहने दो, बाकी रख लो अपनी इज्जत को, क्यों जलील हो रहे हो। बोलने का मतलब कि तुम अगर मैं आया वहां हमला करा और मैं यानी तुम लोग तो कैसे भी हारोगे ही हारोगे, अब जब तुम लोग हारोगे तो फिर जिल्लत होगी ना तुम्हारी, तो क्यों अपने आप को जलील कर रहे हो, ये बोलने का मतलब है। क्यों जलील पस्त होकर वहां से निकलोगे, मेरी बात मान लो। वो मानने के लिए तो सुलेमान सलाम ने पहले लेटर भेजा ना, अगर ऐसा होता कि मतलब सिर्फ जलील करना होता तो जाते और सीधे जलील कर देते, लेकिन नहीं, वो नबी अल्लाह हैं, अल्लाह के नबी हैं, तो ये कहते हैं कि तुम मान लो बात मेरी और मुझे मेरी नाफरमानी करके अल्लाह की जमीन को शिर्क के साथ आलूदा करके अल्लाह के गजब को दावत मत दो। अच्छा ये कह देते हैं और वो क्या कहते हैं कि खासिद को लौटा देते हैं। लेकिन देखिए सुलेमान अलैहि सलाम का यानी रहम क्या करते हैं, खौला कहते हैं अपने दरबारियों से, या अय्युहल मलऊ, ऐ सरदारो, अय्युकुम यातीनी बि अर्शिहा खबल अन यातूनी मुस्लिमीन। यानी अब ये धमकी से तो वो लोग आ जाएंगे, धमकी दे के, मैं धमकी देकर सुलेमान सलाम ने भिजा दिया कि अगर तुम फरमाबरदार नहीं होगे, शिर्क को नहीं छोड़ोगे, तो तुमको तुम्हारे ऊपर हमला किया जाएगा और क्या कहते हैं कि वहां की जमीन को पाक कर दिया जाएगा, तुमको वहां से बाहर निकाल फेंकेंगे। तो सुलेमान अलैहि सलाम की इस बात के बाद ये कहते हैं सुलेमान अलैहि सलाम अपने सरदारों से कि कौन है जो मुझे उनके मुसलमान होके पहुंचने से पहले ही उसका तख्त मुझे ला कर दे दे। यानी सुलेमान सलाम के इस जवाब से मलिका ने अंदाजा लगा लिया कि वो सुलेमान सलाम का मुकाबला नहीं कर सकेंगे। यानी जब सुलेमान सलाम ने डांट कर भिजा दिया ना उसको, जो खासिद आया था तोहफे तहाइफ लेकर, यानी रुश्वत दे रहा था कि ये ले लो और हाँ मुझ बैठ जाओ, शिर्क हमको करने दो, ऐसी रहने दो हमको, तो जब सुलेमान सलाम ने डांट लगाई और भिजा दिया वो तोहफों समेत, वो खासिद को जो आया था ना तोहफे लेकर, उनको भिजा दिया, तो अब क्या कहते हैं कि मलिके सबा जो बिलखीस थी उसने क्या किया, तैयारियां शुरू कर दी कि चलो हम जाएंगे और यानी अंडर हो जाएंगे, सुलेमान अलैहिस्सलाम के अंडर हो जाएंगे और उनकी रिसालत को, उनकी नबुवत को तस्लीम कर लेंगे, मुसलमान हो जाएंगे। ये कहकर मलिके सबा वहां से निकलती हैं बिलखीस। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम को जैसे ही उनकी आमद का पता चला कि वो इतला मिल गई कि आप आ रही हैं, तो बोलते कि अल्लाह के हुक्म से एक यानी अल्लाह की निशानी दिखाने के लिए, अल्लाह की निशानी दिखाने के लिए, एक अल्लाह का अम्र, उसकी निशानी, अजीब अम्र और उसकी निशानी दिखाने के लिए एक प्रोग्राम बनाया सुलेमान अलैहि सलाम ने, ये बनाया कि वो आने से पहले उनका तख्त यहाँ पर लाकर रख दे, ताकि वो अल्लाह की निशानी देखकर दिल से कबूल करे। ऐसा नहीं कि धमकी से कबूल कर रही है कि चलो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा कि अगर तुम शिर्क से पाक नहीं रहोगे तुम लोग, तो तुम पर यानी जंग की जाएगी, तुमको वहां से निकाल दिया जाएगा। तो हो सकता कि वो क्या कहते हैं कि एक खौफ से इस्लाम कबूल कर रही है, तो खौफ से तो नहीं किया जाता इस्लाम कबूल, तो इसीलिए उसको अल्लाह की निशानियां बतलाएं ताकि वो दिल से अल्लाह की इबादत को कबूल करे, शिर्क से बचे, दिल से करे। तो ये करने के लिए सुलेमान अलैहि सलाम ने ये यानी अपने दरबारियों में ये निदा लगाई, आवाज लगाई कि है कोई जो उसका तख्त वो लोग आने से पहले मुझ मेरे पास ला के रख दे, क्योंकि उनका तख्त एक क्या कहते हैं कि जैसा कि हुदहुद ने भी कहा था ना पिछले दरस में भी हमने पढ़ा था, हुदहुद ने क्या कहा था कि एक अजीम क्या कहते हैं कि
पिछले दर्स में, पिछले रुकू में हमने पढ़ा था ना कि एक अजीम तख्त है उसका, यानी बहुत बड़ा उसका तख्त है, और बहुत क्या कहते हैं कि एक क्या रहता ना कि मतलब हर एक को अपने अपने चीजों में से, यानी उसकी बादशाहत में जो चीज आला है तो उसको जाहिर करती है ना कि देखो मेरे पास इतनी आला चीज है। तो वो उसका तख्त था जो इजहार करता था इस चीज का कि वो मतलब बहुत बड़ी मलिका है, ये पूरी कौम कौम सबा की वो मलिका है। तो वो एक शानदार तख्त उसका था। तो बोले कि वहां पर उसकी मुमलिकत में जो शानदार चीज है वो तख्त है उसका। तो बोले कि मतलब वो तख्त ही लाकर यहाँ रख दो, है कोई ऐसा जो उसके आने से पहले लाकर रख दे। क्योंकि क्यों बोले ऐसा सुलेमान सलाम, क्योंकि उनके क्या कहते हैं कि दरबारियों में जिन्नात भी थे ना, हमने पिछले पढ़ा था ना, इंसान से तो मुमकिन नहीं है कि वो जाए और फौरी तख्त उड़ा कर लाए और तख्त उठा कर लाए और रख दे, इंसान से तो मुमकिन नहीं है। ये उड़ते कौन है, तेज कौन जाते हैं, यानी मतलब ये कि आपको पता होना चाहिए जिन्नात की भागने की रफ्तार जो होती है, गौर से सुनिए, बहुत अच्छी नॉलेज वाली बात है, और उसको फिर मैं इधर भी रिलेट करूंगी कुरान से इंशाल्लाह। जिन्नात की जो उड़ने की रफ्तार है, इतनी तेज होती है जिन्नात के उड़ने की रफ्तार कि एक ही लम्हे में वो मशरिक में होते हैं, एक ही लम्हे में वो मगरिब में होते हैं। समझ आया? यानी देखते देखते आप उन्हें मशरिक में देखेंगे और थोड़ी देर में ही फिर उन्हें मगरिब में देखेंगे। मशरिक यानी ईस्ट और वेस्ट का तो बहुत यानी दूर दूर है ना, ईस्ट एक दुनिया के एक उसमें है कोने में, तो वेस्ट क्या है दुनिया के और एक कोने में है। तो जिन्नात के उड़ने की रफ्तार इतनी तेज होती है कि वो लम्हात में, यानी देखने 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 में लम्हात में क्या करते हैं, वो एक जगह से उड़कर दूसरी जगह पहुंचते हैं, और वो भी मशरिक और मगरिब की बात कर रही हूं मैं, मशरिक और मगरिब की जो दूरी है वो सेकंड्स में वो तय कर देते हैं, उतनी तेज रफ्तार से वो जिन्नात दौड़ते हैं। तो सूरह रहमान में हमने पढ़ा था ना, सूरह रहमान में हाँ तफसीर नहीं हुई अभी सूरह रहमान की, तो सूरह रहमान में आएगा देखिए कि जिन्नात, अब यानी अल्लाह ताला कहते हैं कि ए जिनो इंस, तुम्हारे अंदर यानी मतलब ये कि इतनी ताकत है कि तुम अल्लाह से बचकर कहीं भाग सकते हो, कहीं जाकर छुप सकते हो, तो बोले छुप के बताओ अल्लाह से, अल्लाह से छुप के बताओ, बोले अल्लाह से छुप के बताओ। अगर तुम भाग यानी भाग दौड़ कर अल्लाह से बच सकते हो तो मशरिक मगरिब में भाग के कहीं भी बताओ, छुप के बताओ, कहीं नहीं कर सकते ना। तो आगे आएगा इंशाल्लाह सूरह रहमान में, आप पढ़ेंगे आगे कि अल्लाह ने कहा कि या माशर अल जिन्न वल इंस इन इस्तताअतुम अन तनफिजू मिन अक्तारिस समावाती वल अर्ध फनफुजू, यानी अल्लाह ताला बता रही है कि ए जिनो इंस, अगर तुम्हारे अंदर इतनी ताकत है कि तुम आसमान और जमीन के किनारों से कहीं बाहर निकल जाने की ताकत है तुमको, तो निकलो, फनफुदो, निकल के बताओ, ला तनफुदूना इल्ला बिसुल्तान, बगैर गलबे और ताकत के तुम नहीं निकल सकते, रहमान का गलबा, रहमान की ताकत तुम्हारे ऊपर है, उसकी ताकत के बगैर तुम नहीं निकल सकते, उसकी ताकत से तुम बच नहीं सकते। तो ये सूरह रहमान में भी आएगा इंशाल्लाह अगले दुरूस में। तो बहरहाल ये कि यहाँ पर ये बतलाना मकसूद है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने ये ऐलान किया था कि कोई है जो वो मलिका सबा का यानी वो बिलखिस का खत तख्त जो है वो तख्त शाही उसके आने से पहले, वो लोग निकले थे वहां से, लेकिन उसके आने से पहले वो तख्त लाकर मेरे पास रख दे। तो क्या हुआ, काला, कहा एक इफरीत, ये इफरीत कौन है, इफरीत उम मिनल जिन, जिनों में से एक जिन है जिसका नाम इफरीत है, वो इफरीत कौन है, खवी हेकल जिन होता है, बहुत खवी। आज देखिए आप, नऊज़ु बिल्ला, मैंने तो ये चीज देखी, अल्लाहुम्मा हफ़ज़ना, अल्लाह महफूज रखे ऐसे शिर्क से हमारे बहन भाइयों को, हमारे कौम के लोगों को, अल्लाह ताला उम्मते मुहम्मदिया को महफूज रखे इस शिर्क से, अल्लाहुम्मा आमीन या रब। ये शिर्क करने वाले जो होते ना, तावीज, तावीजें लटकाते, देखिए तावीजें, तो ये तावीज खोल कर देखिए, बाज तावीजों में देखा, मैंने देखा कि ये जिनका नाम लिखा होता है इफरीत, और ये इफरीत जिन से ये जादूगर पनाह मांगते हैं, उसकी मदद लेते हैं।
ये एक है जिन खास उसकी एक नस्ल है जो बहुत खवी हैकल होता है। तो बाज यानी तावीजों में मैंने उसकी शकल भी देखी, उतरा भी तावीज उसकी क्या कहते हैं कि शकल उतारते हैं, बड़ी खवी हैकल जिनकी शकल उतारते हैं, और वो इफरीत इफरीत लिखा होता, तो मैंने देखा था कि इफरीत इफरीत क्या लिख रहे हैं। तो जब मैंने ये सूरा पढ़ा और इस जिनका नाम यहाँ पर इस सूरे में देखा, तो मुझे जब पता चला कि अच्छा ये जिन्नात से ये लोग मदद तलब करते हैं, अल्लाह अकबर, ये शिर्क है, जिन्नात से मदद तलब करना शिर्क है। अरे वो तो सुलेमान अलैहि सलाम के अंडर में था, वो जिन तो जो था वो सुलेमान अलैहि सलाम के अंडर में था, लोग कहते थे कि सुलेमान अलैहि सलाम ने भी किया ना। तो अल्लाह ताला ने कुरान में कहा ना, सूरह बकरा में पिछले हमने पढ़ा ना, वमा कफर सुलेमान वलाकिन शयातीन कफरू युअल्लिमून अन्नास सिहर, यानी अल्लाह ताला बता रही कि शयातीन हैं जो सिहर जादू सिखा रहे हैं तुमको। सुलेमान अलैहि सलाम ने कुफर नहीं किया, उन्होंने जादू नहीं किया, उन्होंने शिर्क नहीं किया। वमा कफर सुलेमान, सुलेमान ने कुफर जादू, सुलेमान के अलैहि सलाम के तो अंडर में थे ये लोग, ये जो जिन्नात जो थे उनके अंडर में थे, उनकी बादशाहत में थे, तो बादशाह को तो ये अख्तियार होता कि वो इनसे काम करवाए, वो काम कराते थे, मदद नहीं लेते थे। मदद लेना उसको कहते हैं कोई मेरी मदद करो मदद करो, नहीं, यहाँ पर सुलेमान सलाम कहे तुम में से कौन है जो ये काम करेगा, यानी काम करवा रही। आपको पता है बैतुल मकदस भी किसने बनाया? बैतुल मकदस को जिन्नात की एक टीम ने बनाया, जिन्नात की एक टीम ने मिलकर बैतुल, और वो जमाने में टेक्निक देखिए सुबहान अल्लाह, सुलेमान अलैहि सलाम हमारे पास होता ना, मतलब काम चलते रहा तो एक यानी जो काम का देख रख करता है उसके लिए एक रूम बनाया। उस जमाने में सुलेमान अलैहि सलाम के दौर में, सुलेमान अलैहि सलाम के दौर में सुलेमान सलाम ठहर कर बैतुल मकदस कैसे बन रहा है, ये लोग सही से बना रहे नहीं बना रहे क्या कर रहे, वो देखते ठहरते, और वो जिस जगह पर ठहरते हैं वो एक क्या कहते हैं कि वो था क्या बोलते हैं उसे, ट्रांसपेरेंट कांच का, ट्रांसपेरेंट कांच का एक डिब्बा था। ट्रांसपेरेंट कांच का एक डिब्बा था, उसमें से जिन्नात सुलेमान अलैहिस्सलाम को देख रहे थे, और देखकर वो लोग, अरे सुलेमान अलैहिस्सलाम ठहर कर देख रहे हैं, वो खौफ से क्या करते थे कि अपना पूरा पूरा काम निमटा रहे थे। और देखिए अल्लाह की शान, अल्लाह ताला ने उसी ठहरे ठहरे शक्ल में सुलेमान अलैहिस्सलाम की रूह को कब्ज कर लिया, इंतकाल हो गया था उनका, वहां ठहर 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 के काम देख रहे थे, और एक असा था, एक लकड़ी थी, वो असा के ऊपर हाथ रख के ठहर के आप वो काम देख रहे थे, और वो देखते देखते वहीं ठहरे हैं और आपका इंतकाल हो गया। और रिवायत में आता है कि सुलेमान सलाम ठहरे थे उस लकड़ी के ऊपर हाथ रखकर, और वो देख रहे थे जिन्नात को के काम करें, और जिन्नात ने जल्दी जल्दी अपना काम निमटाया, और उन्हें पता ही नहीं चला कि सुलेमान सलाम का इंतकाल हो गया है, लोगों को भी पता नहीं चला, सब समझ रहे थे कि सुलेमान सलाम ठहरे हैं ठहरे, तो लोग समझ रहे थे कि हाँ आप तो पैगंबर हैं, अल्लाह की शान है, जब तक चाहे ठहर सकते हैं, लेकिन नहीं, आपका इंतकाल हो गया था। और आप गिरे कैसा, जब मतलब अब लोगों को सब कैसा पता चला कि आपका इंतकाल हो गया है, रिवायत में आता है कि दीमक ने उनकी लकड़ी को खाना शुरू किया, और जब वो लकड़ी को खा गए तो सुलेमान अलैहिस्सलाम जब गिरे तो उनको पता चला कि अरे सुलेमान अलैहिस्सलाम को कुछ हो गया, जब तक पूरा बैतुल मकदस तैयार हो गया था, सुबहान अल्लाह। तो अल्लाह ताला ये दिखलाना चाह रहे थे कि मैंने इतनी बड़ी बादशाहत दी सुलेमान को, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि सारे अख्तियारात मैंने उसे दे दिए, वो तुम शिर्क करने लगो सुलेमान अलैहि सलाम के साथ, नहीं, बल्कि अच्छा जिन्नात भी अपने आप को बहुत होशियार समझते थे ना, बस मतलब हम जो चाहे कर सकते हैं, तो अल्लाह ताला ये बतलाना चाहा कि तुम जो चाहे नहीं कर सकते, देखो तुम एक फौजशुदा शख्स से डर कर काम कर रहे थे जबकि उनका तो इंतकाल हो गया था। तो बहरहाल कई निशानियां अल्लाह पाक ने दिखाना चाहा, ये था कि जिन्नात सुलेमान अलैहिस्सलाम की बादशाहत में थे, यानी उनकी उनकी बादशाहत में थे मतलब उनके अंडर थे, तो वो हुक्म देते थे वो मदद नहीं लेते थे, याद रखिए वो हुक्म देते थे वो मदद नहीं लेते थे। अब जो जिन्नात और शयातीन की मदद लेते हैं, कुरान में साफ उनके ताल्लुक से है कि वो शिर्क करते हैं, और ये शयातीन जिनसे ये मदद लेते हैं उन समेत अल्लाह ताला
उनको जहन्नम में डाल देगा। ये पिछले कई आयतों में कई अंदाज से हमने पढ़ा कि अल्लाह ताला बहुत गुस्सा होता है शिर्क से। तो बहरहाल ये कि इफरीत का नाम आते ही मुझे वो तमाम बातें याद आ गई, तो मैंने आपको बतला दी। बहरहाल ये कि सुलेमान अलैहिस्सलाम इफरीत को हुक्म देते हैं कि मतलब इफरीत ये उठकर कहता है कि मैं आप अपनी इस मजलिस से उठें, यानी मजलिस से मुराद क्या है, जो मुकदमात समात के लिए जो मतलब लगाते थे ना सुलेमान अलैहिस्सलाम, सुबह से लेकर दोपहर तक ये मजलिस रखते थे। सुबह सुबह अलग सुबह सुबह से लेकर क्या करते थे, निस नहार यानी दोपहर तक ये मजलिस रहती थी आपकी, सबके मामला तय करते थे, जिसको जो अहकाम देना है देते थे। तो बोला कि आपकी इस मजलिस खत्म होने से पहले मैं वो तख्त लाकर आपके पास रख दूंगा। बोला कि अना आती का खाला इफरी तुम मिनल जिन्नी, कहा जिन्नात में से इफरीत ने कि अना आती का बिही कबल अन तकूम मिन मकामिक, अना आती का मैं ला कर दूंगा आपको बिही इसको, खबला खबल इसके कि अन तकूमा के आप ठहरे, मिन मकामिक आप अपने मकाम से आप अपनी मजलिस से उठें, उससे पहले मैं लाकर ये दे दूंगा। पैन्नी अलैहि लकवियुन अमीन, और यकीन मानिए कि मैं इस पर खादिर हूं और मैं अमानतदार भी हूं। यानी बोला कि मतलब मैं कोई चीटिंग नहीं करूंगा बल्कि मैं अमानतदार हूं, मैं लाकर वो तख्त आपके सामने रख दूंगा। बोले कि आप बस मुझे हुक्म करिए, मैं जाऊंगा और ला लूंगा। बोले मैं अमानतदार हूं, अमानत के साथ यानी लाकर मैं उसको उस तख्त को लाकर रखूंगा और मैं उठाकर ला भी सकता हूँ, खवी हेकल हूँ, मैं उठाकर ला भी सकता हूँ और मैं कोई हेरा फेरी कुछ भी बदमाशियां नहीं करूंगा, बल्कि मैं वादा करता हूँ कि मैं अमानत के साथ वो तख्त लाकर यहाँ पर रख दूंगा। अब इससे क्या मालूम हो रहा मेरी बहनों, वो जिन जो इतनी ताकतों का मालिक होता है, अल्लाह ताला ने उसको भी अशरफुल मखलूकात नहीं कहा। और ये के जिन्नात में इतनी ताकत होती है, ये भी हमें अल्लाह ताला बतला रहा है यहाँ पर इस कुरान की आयत के जरिए से। गैर मामूली सलाहियतें उनके पास होती हैं, और वो इंसान यानी मतलब ये के कोई भी इंसान से तो ये मुमकिन नहीं होता ना कि वो 1,500 किलोमीटर का फासला है, 1,500 माइल का फासला तय कर कर वो यानी एक ऐसा यानी क्या कहते हैं कि तख्त जो कि बहुत ही वजन और बड़ा है, और वो तख्त यानी एक मुल्क से दूसरे मुल्क को लाना, तकरीबन जाने के 1,500 आने के 1,500, 3,000 मील का सफर थोड़ी देर में तय करके ला ले, इंसान से मुमकिन नहीं है। वाकई में जिन्नात को अल्लाह ताला ने इतनी ताकत दी, लेकिन जिन्नात बाज इस ताकत को लेकर और बाज इंसानों की गलती की वजह से, इंसान उनको बड़े बना कर रहे, तुम इतनी ताकत वाले हैं, तुम ही सब कुछ है, ये है वो है, उनसे मदद मांगते हैं, उनको अपना नऊज़ुबिल्लाह माबूद बना लेते हैं, तो उनका दिमाग खराब होकर वो लोग भी इस किस्म की हरकतें करते हैं। तो ये अल्लाह ने कहा कि मतलब जो जिन नाफरमानी करते हैं अल्लाह ताला की यानी मखलूक को यानी इंसानों को बहकाते हैं, और इंसान जिन्नों को खुश करके उनको यानी नऊज़ुबिल्लाह क्या कहते हैं कि उनसे शिर्क करते हैं, तो ये तमाम इंसानों और ऐसे तमाम जिन्नों को, ऐसे तमाम इंसान को जो इस किस्म के शिर्क में मुब्तला होते हैं, अल्लाह ने वादा किया कुरान में कि जहन्नम में उनको भर दूंगा। बोले अल्लाह अकबर। तो बहरहाल ये कि जिन्नात में ताकत होती है, जिन्नात इस तरीके से यानी सुलेमान अलैहिस्सलाम के पैरोकार थे, वो लोग सुलेमान अलैहिस्सलाम की बात को मानते थे, और जब सुलेमान अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया कि तुम में से कौन है मेरे दरबारियों में से जो जाकर ये फौरी काम करे, तो वो एक जिन उठ के बोला कि मैं करूंगा। अच्छा, अब यहाँ पर एक जबरदस्त पॉइंट है, हाँ एक बेहतरीन पॉइंट यहाँ पर आता है कि अब एक जिन ने तो ऐलान कर दिया मैं आपके मजलिस के खत्म होने, यानी 3-4 घंटे का जो वक्फा होता है आपकी मजलिस का, वो मजलिस के खत्म होने तक मैं वो तख्त लाके रख दूंगा। अब खाल लजी इंदहु इल्मुन मिनल किताब, अब एक ने कहा जिसके पास किताब का इल्म था, अना आती का मैं आपके पास लाके दूंगा इसको बिही इसको, खबला खबल इसके के अय्यर्तद्द इलैका तरफुक। अल्लाह अकबर। अब ये तो ऐसी जबरदस्त बात है
तरफुक कहते हैं, तरफुका यानी आपके पलक झपकने से पहले। पलक झपकने की कितनी देरी रहती, यानी एक सेकंड भी नहीं लगता ना इंसान को, एक 2-3 सेकंड के बाद में तो वो पलक झपकता ही झपकता, यानी सेकंड्स में ला के रख दूंगा। बोला क्या बोला कि आना आती का खब भी खबला अंगर तद इलाई का तरफुका, मैं तुम्हारे आंख झपकने से पहले ऐ सुलेमान मैं वो तख्त लाकर तुम पर रख दूंगा, अल्लाह अकबर, तुम्हारे पास रख दूंगा। अब देखिए सुभान अल्लाह, अब यहां पर एक जबरदस्त पॉइंट की बात यह है कि इल्म की फजीलत, इल्म की फजीलत यहां पर बताई गई। इल्म वो चीज है जो नामुमकिन चीज को मुमकिन बना देता। इन लोग समझते कि अरे ये तो मुमकिन ही नहीं है, लेकिन इल्म एक ऐसी चीज है जो नामुमकिनात को मुमकिनात में बदल देता है। अब मुख्तलिफ मुफस्सिरीन ने मुख्तलिफ राय बयान की कि ये शख्स कौन था, इंसान था, जिन था, ये कौन सी किताब थी, कौन सा इल्म था उसके पास जिस इल्म के जोर पर ये दावा कर रहा था। इसमें मुख्तलिफ मुख्तलिफ अकवाल हैं। बस कुरान करीम के अल्फाज से तो ये मालूम होता है कि वो इंसान ही था जिसके पास किताब इलाही का इल्म था। अल्लाह ताला ने करामत के तौर पर उसे ये कुदरत दे रखी होगी कि पलक झपकने से पहले वो तख्त ले आए। ये करामात, ये मौजिजात नाम ही ऐसे कामों का है जो जाहिरी असबाब के खिलाफ बात होती ना। एक खरख आदत यानी मतलब ये जो रूटीन रहती आदत की, जैसे कि चांद है, चांद एक ही शक्ल में जा रहा ना हमेशा, एक मुंजमिद है ना, चांद के टुकड़े किए। मुआजिजा मतलब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो मुआजिजा दिखलाया, यानी चांद के टुकड़े करके बतलाए, अब उंगली के इशारे से चांद के टुकड़े किए। मतलब ये कि खरकुल आदत फितरत, यानी मतलब ये फितरत से हट के कोई काम हुआ, आदत से हट के कोई काम हुआ तो उसे कहते हैं मुआजिजा या करामत, जो कि अंबिया से सरजद होती जो चीजें उसको मुआजिजात कहते हैं, और जो औलिया कराम से सरजद होती है उसको मुआजिजा वो करामात कहते हैं। तो ये हो सकता कि कोई यानी करामत हो सकती ये बुजुर्ग की, कोई इंसान बुजुर्ग हो, या फिर हो सकता कि जिन भी हो, कुछ भी हो सकता। बस अल्लाह ने इतना कहा, अल्लाह ताला ने बस ये कहा कि उस शख्स ने ये कहा कि मैं पलक झपकने से पहले आप तक ये ला दूंगा। खौलल्लज़ी, अब अल्लाह ने ये नहीं कहा कि वो इंसान था, जिन था, या फिर फलां था। देखिए किताब का इल्म तो, किताब तो उनको भी दी गई थी ना, यानी जितने भी जिन्नात और इंसान होते हैं सबको, यानी अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिन्नात और इंस दोनों के लिए पैगंबर बनाकर भेजा था। तो इसलिए मुफस्सिरीन ने कहा कि जिन्नात को, जो जिन्नात को किताब का इल्म दिया गया वो सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर का ही था। बाज़ मुफस्सिरे ने कहा कि नहीं, पहले के दौर के लोग भी किताब से इल्म दिए जाते थे, जिन्नात भी दिए जाते थे। तो बहरहाल अल्लाह आलम, बस अल्लाह ने ये कहा कि इल्म की वजह से, चाहे वो जिन हो चाहे वो इंस हो, इल्म की वजह से उसके पास, यानी खासकर पॉइंट हम इसी बात पर देखेंगे, अब वो इंसान था जिन था उसको छोड़ दें, अब पॉइंट ये देखें कि इंदहु इल्मुन मिनल किताब। अब खासकर अल्लाह ने ये कहा कि किताब का इल्म उसके पास था, तो उसके जरिए से उसने ये कहा कि मैं पलक झपकने से पहले ऐ सुलेमान, ऐ बादशाह, मैं आपके पास लाकर वो तख्त रख दूंगा पलक झपकने से पहले। तो चाहे वो जिन हो चाहे वो इंस हो, इल्म एक ऐसी चीज है जो इंसान को यानी इतना पावरफुल बना देती है। इल्म वो चीज है इंसान को इतना पावरफुल बना देती है। अब जैसे कि इल्म ही है ना वो, कि मतलब तौर यानी जो परिंदे को देखकर जो सूरह मुल्क में आया ना, मैंने इससे पहले कई मरतबा आपसे कहा, अभी भी कह रही हूँ, गौर से सुनिए और उसको दिमाग में बिठा लीजिए कि प्लेन का जो फॉर्मूला लिया गया ना, प्लेन बनाने का जो फॉर्मूला लिया गया, सूरह मुल्क में एक आयत है जिसमें अल्लाह ताला ने बताया कि जब ये परिंदे हवा में उड़ते हैं और जब ये परों को अपने सुकेड़ते हैं, क्या फरमाया अल्लाह ने, जब ये परों को अपने सुकेड़, जब ये बैलेंस करते हवा में तो ठीक है, बैलेंस करते तो तब तो हवा में बैलेंस है, वो लोग यानी नीचे नहीं आ रही बल्कि उड़ रहे हैं। अब एक वक्त ऐसा आता है, एक लम्हा ऐसा आता है कि वो पैरों को सुकेड़ते भी ना, पर मारते तो देखे ना आप कैसे, ऐसा खोलते और बंद करते ना। अब जब ये बंद करते हैं, अपने परों को बंद करते हैं, तो अल्लाह ताला ने सवाल किया कि रहमान के अलावा कौन है जो उनको थामता है। सुभान अल्लाह, है ना, सूरे मुल्क में अल्लाह ने सवाल किया बंदे से।
सूर्य मुल्क में अल्लाह ने बंदे से सवाल किया कि तुम परिंदों को उड़ते हुए देखते हो, वो जब परे पर खोल के रखते हैं तो ठीक है, हवा में बैलेंस है उनका, जब वो परों को सुकेड़ते हैं तो कौन है जो उन्हें थामे हुए है? हैं, अवलम यरो इला तैरी, क्या तुमने तैर को नहीं देखा, परिंदे को नहीं देखा? अवलम यरो इला तैरी फौकहुम, तुम्हारे ऊपर साफातियु वयगबिदन, साफातियु वयगबिदन, यानी उड़ने वाले परिंदे, कभी कभी समेटते हुए उड़ने वाले परिंदों को नहीं देखे तुम? वो ठीक है, हवा में पर फैला रहे हैं तो ठीक है, वो बैलेंस में है, जब सुकेड़ते हैं, यकबिदन जब सुकेड़ते हैं, तो फिर मायूसी को होना इल्ला रहमान, कौन उन्हें थामे हुए सिवाय रहमान के, इन्नहु बिकुल्लि शयइन बसीर, बेशक वो हर शय को देखता है उसकी निगाह में। तो मेरी बहनों, ये जो देखे ना, मतलब कुफार बोले कि अरे हवा में कुछ ऐसी चीज है जो कि अगर पर नहीं भी रहे तो भी बैलेंस हो रहा, पर भी रहना फिर अगर नहीं भी हुआ तो भी बैलेंस रहता। तो ये तहकीक कुफार ने की, अल्लाह ताला ने कुछ ऐसी चीज रखी तो हम देखेंगे, तहकीक करने के बाद प्लेन बनाए, बोलो, है ना? तो ये तमाम चीजें इंसान ना अपने जहन में डाले कि कुरान का इल्म सबसे अजीम तरीन इल्म है, ये वो चीज है जिससे लोग मुअज्जिज़ हुए, है ना? वो शायर का कौल के मुअज्जिज़ थे वो जमाने में मुसलमान होकर, और तुम ख्वार हुए तारे के कुरान होकर, यानी कुरान को छोड़ने से इंसान जलील होता है। तो हमेशा उसे थामे रखे, रोजाना यानी अपना मामूल बना ले, दिन रात कुरान की तरफ मुतवज्जा हो, कुरान पढ़े, उसको समझे। तो बहरहाल ये कि इंदहु इल्मुन मिनल किताब, अल्लाह ने कहा कि जिसके पास किताब का इल्म था वो उठकर बोलने लगा कि अना आती कभी कबल अन यतद इलैका तरफ, मैं ए सुलेमान आपके आंख बंद करके खोलने से पहले उसको ला खड़ा करता हूँ आपके पास। अब जब फलम्मा राहू मुस्तखिरन इंदहू, जब आपने अपने पास मौजूद पाया, यानी ठीक है बोले, ऐसा बोलते ही सुलेमान सलाम से ठीक है बोलती, वो पलक झपकने की देर में वो तख्त आके सुलेमान सलाम के पास उसने रख दिया, जिसने भी कहा था कि पलक झपकने से पहले लाके रख दूंगा, तो लाके रख दिया। तो जब आपने, अब देखिए यहाँ पर और एक पॉइंट है, जब आपने उसको पाया, फलम्मा राहू मुस्तखिरन इंदहू, जब सुलेमान अलैहिस्सलाम ने देखा अपने पास उसे, खौला कहने लगे हादा मिन फजली रब्बी, क्या कहे, ये मेरे रब का फजल है। ये नहीं कहा कि अब्बा क्या ग्रेट है ये जो लाया, या फिर ये नहीं कहा कि देखो मेरी बादशाहत कैसी, ऐसे ऐसे लोग मेरी बादशाहत में मेरे अंडर काम कर रहे हैं जो पलक झपकते ही ये काम कर सके, ना खुद की तारीफ की, ना उस शख्स की तारीफ में कलिमात कहे। पहला तारीफी कलिमा किसके लिए कहा, रब के लिए। कोई ये ना कहे कि देखो इसके पास भी इख्तियारात हैं, उसके पास भी, नहीं, हादा मिन फजली रब्बी, क्या कहा, ये मेरे रब का फजल है, हादा मिन फजली रब्बी, ये मेरे रब का फजल है, लियबलुवनी, ताकि वो मुझे आजमाए। यानी सुलेमान सलाम बोल रहे हैं, जिसको भी ताकतें कुव्वतें अता होती है उसकी आजमाइश होती है। सुबहान अल्लाह, बड़ा जबरदस्त पॉइंट है मेरी बहनों, ये समझने का, इसको गौर से सुनिए और समझिए। अल्लाह ताला बता रही कि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उन ताकतों को, उन कुव्वतों को पाकर, और लोगों की ताकतों कुव्वतों को भी ये गिनवाया कि ये तुम्हारी ये ताकत, तुम्हारी ये कुव्वत, या फिर मेरी, मुझे जो दी गई मलुकत में, मेरी मेरी बादशाहत में मुझे जो ताकत और कुव्वत दी गई, ये लियबलुवनी, लियबलुवनी, ये ताकि अल्लाह मुझे आजमाए कि अन अशकुरा अम अकफुर, क्या तू शुक्र करता है या कुफर करता है, यानी ये मेरे रब का फजल है ताकि वो मुझे आजमाए कि मैं शुक्रगुजारी करता हूँ या नाशुक्री करता हूँ, क्योंकि वमन शकरा, जो शुक्र करता है, फइन्नमा यशकुरु लिनफ्सी, वो तो अपनी नफा के लिए शुक्रगुजारी करता है। देखिए फॉर एग्जाम्पल, मैं अल्लाह का शुक्र अदा कर रही हूँ तो इसमें मेरा फायदा है, अल्लाह की कुदरत पे कोई इजाफा नहीं होगा, नऊज बिल्ला, मैं शुक्र कर रही हूँ तो मुझ मेरे लिए इजाफत है ये, क्योंकि अल्लाह ने वादा किया कि लाइन शकर तुम लाजीदन्नकुम। देखिए कुरान की आयतें कैसे एक दूसरे से रिलेट करती हैं, लाइन शकर तुम लाजीदन्नकुम, अल्लाह ने कहा ना कि तुम शुक्र अदा करोगी तो मैं मजीद दूंगा, तो मुझे ही मिल रहा ना,
अल्लाह ताला फरमाते हैं, वमन शकर फइन्नमा यशकुरु लिनफ्सी, जो शुक्रगुजार होती है तो खुद के लिए फायदा मंद है, वो उसके अपने लिए है। वमन कफरा फइन्न रब्बी गनीउन करीम, अब जो नाशुक्री करता है तो सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जो नाशुक्री करे तो मेरा परवरदिगार बेपरवाह और करम करने वाला है, यानी अल्लाह को कोई हाजत नहीं है तुम्हारे शुक्र की। कहने का मतलब क्या है, अल्लाह को कोई हाजत नहीं है, वो तो गनी है, तुम्हारे शुक्र की तुमको खुद को जरूरत है। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम कहते हैं कि अल्लाह ताला मुझे आजमा रहा है नेमतों को देकर, कुव्वतों को देकर, ताकतों को देकर। तो मेरी बहनों, आपको मुझे कोई भी कुव्वत ताकत मिलती है या फिर किसी को भी मिलती है तो उनको ये बतलाएं, उनको ये कि तुमको जो कुव्वत दी गई, तुमको जो ताकत दी गई, वो तुम्हारे रब की तरफ से खास तुम पर फजल है। उस खास फजल को देकर अल्लाह ताला तुम्हें आजमाता है कि तुम शुक्र करते हो या कुफ्र करते हो, यानी शुक्र करना मतलब उसका सही इस्तेमाल करना। और एक भी बात पॉइंट है, गौर से सुनिए, शुक्र करना मतलब उसका सही इस्तेमाल करना, कुफ्र करना मतलब उसका मिसयूज करना, नाशुक्री करना मतलब उसका मिसयूज करना। तो जुबान से भी अल्लाह का शुक्र अदा करें और अमल से भी ये साबित करें कि बंदा शुक्रगुजार है इस नेमत को लेकर, नाशुक्री नहीं कर रहा। क्योंकि अगर नाशुक्री कोई शुक्र करेगा तो उसका फायदा है, नाशुक्री करेगा तो नुकसान उसी का है ना। सूरह बकरा की उस आयत में हमने क्या पढ़ा था कि लाइन शकर तुम लजीदन्नकुम वलाइन कफर तुम, हाँ अगर तुम नाशुक्री करे इन्ना अदाबी लशदीद, मेरा अजाब तो सख्त तरीन रहेगा वाले अल्लाह ताला। अल्लाह अकबर, अल्लाह महफ़ज़ना, अल्लाह अपने अल्लाह के अजाब से हमें महफूज रखे, अल्लाह आमीन या रब। तो बहरहाल ये कि ये जो शुक्रगुजारी है वो बहुत जबरदस्त चीज है, और जो शुक्र अदा करता है वो अपने नफ्स के लिए करता है। ना शुक्रा बंदा हमेशा जलील होता है और अल्लाह ताला उसके ताल्लुक से बेपरवाह है। जब अल्लाह ताला ही उसे निकाल दिए अपने हिफ्ज अमान से तो फिर उसके लिए बड़ा नुकसान है, वाकई में वो अजाब का शिकार होगा। खाला हुक्म दिया कि नकिरू लहा अरशहा, क्या बोले, इस तख्त की सूरत बदल दो, बोले इसके इसका मतलब जरा हुलिया बदलो, बोले थोड़ा सा लाइट, नंजुर अतहदी अतहतदी अम तकुनु मिनल लदीना ला यहतदून, बोले कि ताकि मालूम हो जाए कि राह पा लेती है या इनमें से होती है जो राह नहीं पाते, यानी वो इस बात से आगाह होती है कि ये तख्त उसी का है या उसको समझ नहीं पाती। दूसरा मतलब है कि वो हिदायत पाती है या नहीं, यानी इतना बड़ा मौजिजा देखकर भी इस पर हिदायत वाजे होगी कि नहीं होगी, देखेंगे हम लोग। ये सुलेमान सलाम देखना चाह रहे थे कि ये मौजिजा देखकर कबूल करती या नहीं है। तो फलम मजात, पस जब वो आ गई तो खीला कहा आहा कदा अर्शुक, यानी खीला यानी उससे कहा गया, फलम जात जब वो आई मलिके सबा बिलकीस जब आई तो उनसे पूछा गया कि आहा कदा अर्शुक, ये तुम्हारा ही तख्त है। तो खालत उन्होंने कहा कअन्नहु हुआ, हाँ गोया ये वही है, यानी मतलब ये चूंकि थोड़ा रद्दो बदल कर दिया गया था यानी तख्त में ताकि वो उसे मतलब आजमाए, तो उसने कहा कि हाँ हाँ गोया ये वही है, नहीं वैसी दिख रहा, सेम यही है। फिर जब उसने यानी मतलब ये कि ये कहा कि खीला आहा का दा अर्श, जब उससे कहा गया कि ये तुम्हारा अर्श है तो तुम्हारा यानी क्या कहते तख्त है, तो खालत कहने लगी कि अन्नहु हुआ, हाँ ये वही है। वा ऊतीना लिल्मा मिन कबलिहा व कुन्ना मुस्लिमीन, कहने लगी कि हमें इससे पहले ही इल्म दिया गया था और हम मुसलमान थे, यानी यहाँ आने से कबल ही हम समझ गए थे कि आप अल्लाह के नबी हैं। यानी उसने ये कहा कि हैबत से नहीं आई कि आप मुझे दलील खौर करके यहाँ से निकालेंगे, शिर्क को मिटाने के लिए आएंगे, ये चीज मैंने आपके यानी मतलब ये कि उस खौफ से नहीं किया, बल्कि हमें समझ आ गया था कि आप हम भेजे ही थे तोहफे इसलिए कि अगर कबूल कर लेते आप तो आप दुनियादार हैं, कबूल नहीं करते तो आप सच्चे नबी हैं, हम मान लिए थे तभी, भले ये मौजिजे को देखने से पहले ही हमने ये मान लिया था, भले इसीलिए हम ताबे फरमान होकर आपके पास आ रहे थे, भले। तो बहरहाल ये कि वो कहने लगी कि हम ताबे फरमान बनकर आ ही रहे थे, हम मतलब ये मौजिजा देखने से पहले भी हमने ये मान लिया था कि आप ही अल्लाह के नबी हैं सच्चे और दीन इस्लाम ही सही मजहब है, हमें शिर्क नहीं करना चाहिए था, हमने तौबा इस्तग़फार कर ली, ठीक है, ये कहकर कहा वसद्दहा
हाँ, और ये कहने लगी कि वसद, यानी वो क्यों रुकी हुई थी, वसद दहा उसको, उसे उन्होंने रोक दिया था। मा काना ताबुदु मिन दुन इल्ला, जिनकी वो अल्लाह के सिवा परस्तिश करती रही, उन लोगों ने रोक दिया था। यकीनन वो काफिर लोगों में से थी, यानी पहले तो काफिरों में से थी ये, यानी इसे अल्लाह की इबादत से जिस चीज ने रोक रखा था वो गैर अल्लाह की इबादत थी, और इसकी वजह क्या थी कि उसका ताल्लुक एक काफिर कौम से था, इसलिए वो तौहीद से बेखबर थी। अब जब सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तौहीद की दावत दी तो उसने कबूल कर लिया, और वो लोग जो रोके हुए थे उससे तौहीद से, तो बोले कि ये मतलब इसे इन्होंने रोक रखा था जिनकी वो अल्लाह के सिवा परस्तिश करती रही थी, यकीनन वो काफिर लोगों में से थी, यानी मतलब ये कि पहले काफिरों में थी मैं, अब नहीं हूं, मैंने इस्लाम ला लिया। अब आगे देखिए, और एक जबरदस्त पॉइंट के साथ अपनी बात खत्म होती है। आखिरी पॉइंट ये है, वकील अलहा उदखिली सरह, अब बोले कि चलो, उनसे कहा गया कि चलो महल, महल में चलो। फलम्मा रअतहु हसिबतहु, यानी जब वो उसने देखा तो उसने गुमान किया कि लुज्जतं व कशफत अन साकीहा, कि उसने कहा ये हौज है पानी का, ये कहकर पानी के हौज में से जाना है ये समझकर अपनी पिल्लियां खोल ली, मतलब अपना जो कपड़ा था जो पहनी हुई थी मलिका सबा वो थोड़ा ऊपर उठा ली, ऊपर उठा लेके, यानी मतलब ये कि पानी में से जा रहे हैं समझ के ऊपर उठा लिए। जब महल में आओ बोले उनको, तो महल में दाखिल होते ही उन्होंने बोले कि अरे हौज में है शायद महल पानी में, वो अपना कपड़ा ऊपर उठा लिए। खाला, कहा सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, इन्नहु सरहुन, बेशक ये जो महल है, ये जो मजलिस है हमारी, ये जो महल है, मुमर्रदुम मिन खवारीर, सुभान अल्लाह, ये एक ऐसे कांच का महल है जिसमें नीचे भी शीशे ही हैं जुड़े हुए, यानी वो ऐसा प्यारा महल था कांच का कि पत्थर भी शीशे का था। आज हम कितनी भी टेक्निक कर लो, बहुत कम ऐसे जगह हैं जहां पर पत्थर भी, यानी मतलब ये कि पत्थर की बजाय कांच बिछाई गई पूरे जमीन पर। अच्छा, जमीन पर नहीं है ये, जमीन के ऊपरी हिस्से में है, क्योंकि नीचे पानी के जैसा दिख रहा उसको, यानी मतलब ये कि नीचे पानी है, ऊपर कांच, ऐसी कांच है जो कि मतलब उसे ऐसा लग रहा है कि बस ये हाउस ही है जिसमें मुझे चलकर जाना है। उसने अपने कपड़े उठा लिए, तो मतलब ये है कि टेक्निक्स का इजाफा आज नहीं हुआ मेरी बहनों, आज साइंस तरक्की नहीं करी, आज लोग तरक्की नहीं करे, हजारों साल पहले भी ऐसे तरक्की याफ्ता लोग थे। कांच का महल था किसका? सुलेमान अलैहिस्सलाम का। इतनी दौलत, इतनी शोहरत, इतनी जबरदस्त यानी इनायतें रखकर भी वो सख्तरीन मेहनत करते थे अल्लाह की राह में, एक लम्हा भी उन्होंने अल्लाह की फरमाबरदारी से अपने आप को दूर नहीं किया। अगर कभी हुआ गलती से तो फौरी वो उन लम्हात का तौबा इस्तग़फार किया, उसका कफारा किया और अल्लाह की तरफ रुजू हुए। आगे आएंगे वो वाकयात। तो बहरहाल ये कि जब उसने अपना कपड़ा उठाया महल में जाने के लिए, तो नीचे भी शीशे जुड़े हुए थे, तो वो नहीं पता था उसे कि नीचे शीशे हैं। तो सुलेमान अलैहि सलाम ने कहा कि ये ऐसा महल है, इन्नहु सरहुम मुमर्रदुन मिन खवारीर, इसमें नीचे भी शीशे जुड़े हुए हैं। तो वो कहने लगी, खालत कहने लगी, रब्बी, ऐ मेरे रब, इन्नी जलम तो नफसी, मैंने तो अपने नफ्स पर जुल्म किया, मैं शिर्क कर रही थी, मैं जब मतलब इतने दिनों से मैंने अपने नफ्स पर जुल्म किया। व असलम तू मा सुलेमान लिल्लाह रब्बिल आलमीन, बोली कि अब मैं सुलेमान के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन की मुती और फरमाबरदार बनती हूँ। यानी जब इस फर्श की हकीकत वाजे हुई तो अपनी कोताही, अपनी गलतियों का उन्हें एहसास हुआ, और एतराफ कसूर करते हुए, यानी ये अपनी जुबान से कहते हुए कि मैं गलती पे थी, और फौरी मुसलमान होने का ऐलान कर दिया। ये ऐसे सुबहान अल्लाह, उस जगह पर सुलेमान सलाम की यानी क्या कहते हैं कि मजलिस में ऐसे साफ चिकने पत्थर ऐसे थे कांच की तरह, वो महल ऐसा जबरदस्त था कांच का कि सुबहान अल्लाह, वो तो यानी परेशान ही हो गई कि मतलब मैंने तो इसे पानी है समझकर अपने कपड़े उठा लिए, लेकिन ये तो पानी नहीं है बल्कि ये भी यानी फर्श है। तो सुभान अल्लाह, वो तमाम अल्लाह ताला की निशानियों को, अल्लाह ताला की इनायतों को देखकर सुलेमान अलैहिस्सलाम से, यानी नबी ही हैं,
सुलेमान सलाम नबी ही हैं, तो उनके मुती व फरमा बरदार वो हो गई, मुसलमान हो गई वो और उनके कबीले वाले भी। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये एक प्यारा वाक़िया हमने आज सूरत नमल से पढ़ा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इन प्यारे वाक़ियात के जरिए से हमें जो भरपूर नसीहतें अल्लाह ताला ने इसमें रखी हैं उसे फैज़याब होने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुम्मा बारिक ली वलकुम, आमीन या रब। सुभानक अल्लाहुम्मा बिहमदिका, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह।